क्या हो गया राज? अरे क्या बताऊं यार। इतने अच्छे अच्छे वीडियो बनाता हूँ, ये लोग हंसते नहीं है। नहीं, इसके ऊपर हंसी आप लोग। मेरे ऊपर नहीं, मेरे वीडियो पे। हाँ हाँ हाँ। वो वीडियो के हंसते क्यों नहीं आप लोग? कंजूस लोग। हंसा कीजिए, समझे? अरे राक्षसों से कुछ सीखिए। और देखिए, उनका सर धड़ से अलग हो जाता था, फिर भी वो हंसते रहते थे। ठीक है।